तो भाई आप देख सकते हो 20 मई का दिन है, टेम्परेचर 44-45 तक जा रहा है। ठीक है, कबूतर सारे हेल्दी है, कोई भी कबूतर हीट स्ट्रेस में नहीं है। उसका कारण है भाई ये रैपिड रिकवरी। ये सिर्फ उड़ान के बाद नहीं, ये अपने ब्रीडर कबूतरों को भी बना के ज़रूर दिया करो भाई। ठीक है, उड़ने वालों को 1 लीटर में 1 स्कूप डलता है, जो बैठा कबूतर है उसको 2 लीटर में 1 स्कूप डलेगा। ठीक है, ये बर्ड्स का आपका इलेक्ट्रॉल लेवल, ताकत वगैरह, विटामिन सी, ये सारी चीज़ें पूरी करके रखेगा। अगर आप भी चाहते हो भाई बर्ड्स एकदम हेल्दी रहें, देख लो कोई भी जो है हीट स्ट्रेस में नहीं है इस टाइम पे। ठीक है, बिल्कुल हेल्दी हैं अपने सारे। तो बाकी भाई ये आप यूज़ कर सकते हो, रिज़ल्ट गारंटीड है और सुपर रिज़ल्ट है भाई।